सर्दियों में जुकाम व खांसी होना आम है, लेकिन अगर खांसी ने आपको शिकार बनाया है तो सतर्क हो जाएं। बहुत ज़्यादा दिनों तक रहने वाली खांसी आगे चलकर बहुत घातक हो सकती है। इस तरह की खांसी ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, टीबी या फिर फेफड़ों में कैंसर होने का संकेत हो सकती है। खांसी के कारणों में से एक कारण है एसिड रिफ्लक्स। जब एसिड पेट से भोजन नलिका की ओर चला जाता है तब तेज और लगातार खांसी आती है और आवाज़ भी भारी होने लगती है। इस अवस्था में रात में सोते समय खांसी काफ़ी बढ़ जाती है, गले में कुछ अटकने सा आभास होता है और मुंह में कड़वापन रहता है। दूसरे प्रकार की खांसी है ब्रोंकाइटिस कफ। हमारी सांस नली या फिर इससे जुड़ी शाखाओं में सूजन हो जाती है। इससे श्वास संबंधी परेशानी होने लगती है। इसे ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। जब खांसी के साथ गाढ़ा व हरे रंग का बलगम निकलने लग जाए और सांस फूलने लग जाए तो यह ब्रोंकाइटिस कफ का लक्षण है। ब्रोंकाइटिस खांसी बैक्टीरिया इन्फेक्शन, वायु प्रदूषण और धूम्रपान की वजह से होता है। खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यह शरीर के अंदर पनप रही या पनपने की कोशिश कर रही दूसरी बीमारियों का एक बड़ा लक्षण जरूर हो सकती है। खांसी अगर साधारण हो तो आम इलाज से ठीक हो जाती है, पर अगर लंबे समय तक बनी रहे तो किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा करती है। इसीलिए खांसी को कभी भी नज़रअंदाज न करें। श्री चवन आयुर्वेदा का कफ केयर सिरप किसी भी प्रकार के खांसी के लिए रामबाण औषधि है। इसके साथ सीतोपलादी चूर्ण तथा पंच तुलसी का सेवन बेहद फायदेमंद होता है। खांसी से पूरी तरह निजात पाने के लिए श्री चवन आयुर्वेदा का कफ केयर सिरप 5 से 10 ml दिन में 2 बार, सीतोपलादी चूर्ण 1-1 चम्मच गुनगुने पानी या दूध के साथ तथा पंच तुलसी की 4 से 5 बूंदें पानी में डालकर पीने से खांसी में शीघ्र आराम मिलता है। साथ ही तली भुनी चीज़ें, खट्टी चीज़ें, सॉस, सिरका, अचार, अरबी, भिंडी, राजमा, उड़द की दाल, खट्टे फल, केला, कोल्ड ड्रिंक, दही आदि का सेवन न करें। गुनगुना पानी पिएं तथा गर्म पानी से स्नान करें। श्री चवन आयुर्वेदा के इन औषधियों को प्राप्त करने के लिए जिन्होंने यह वीडियो आपके पास भेजा है उनसे संपर्क कर प्राप्त कर सकते हैं, या अपने किसी नज़दीकी श्री चवन स्टोर से भी आप प्राप्त कर सकते हैं, या सीधे हमारे संस्थान के इन नंबरों पर फ़ोन करके भी आप इन औषधियों को डाक या कोरियर के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। श्री चवन आयुर्वेदा के अन्य औषधियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कृपया आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी दबा दें, ताकि हमारे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। जय श्री चवन आयुर्वेदा, जय परोपकार।